Hello everyone, this is the part second of the poem Inexpensive Progress by John Betziman. Now we come to the fifth stanza of the poem and let us understand what does it mean. The stanza is leave no old village standing which could provide a landing for aeroplanes to roar, but spare such cheap defacements as huts with shattered casements unlived in since the war. जॉन बेट्ज़ीमैन का कहना है कि मॉडर्नाइजेशन के चक्कर में आपने सभी चीज़ें बदल दी हैं। मॉडर्नाइजेशन के चक्कर में आपने अथॉरिटी को, गवर्नमेंट को वो बताना चाहता है कि जो भी चीज़ आपको अनटाइडी लगती है उसको आप कंक्रीट में उसको आप मॉडर्नाइज कर देते हो और नेचर से भी आपने छेड़छाड़ की है। तो वो एक आयरॉनिकल ढंग से, एक टाउंटिंग वे से वो कहता है कि लीव नो ओल्ड विलेज स्टैंडिंग विच कुड प्रोवाइड अ लैंडिंग फॉर एरोप्लेन्स टू रोर। वो कहता है जो गांव हैं, पुराने गांव, उनको भी ना छोड़ो आप। वहाँ पे आप एरोप्लेन्स का जो पाथ होता है वो आप बनाइए। वहाँ पे एरोप्लेन्स चीखे मार सकते हैं, रोर कर सकते हैं। बट स्पेयर सच चीप डिफेसमेंट्स एज हट विद शैटर्ड केसमेंट अनलिव्ड इन सिंस द वॉर। और वो जो झोंपड़ियाँ हैं, जो जिनकी खिड़कियाँ टूटी हुई हैं, जो वॉर के टाइम से हुई हैं, वॉर के टाइम से वहाँ पर कोई भी नहीं रह रहा, उनको आप छोड़ दिए, उनका आप कुछ ना कीजिए, लेकिन आप विलेजेस को आप मॉडर्नाइज कर रहे हो। वहाँ पे आप स्टेशंस बना रहे हो एरोप्लेन्स के, वो आप बनाइए। मतलब एक टॉन्ट किया इसमें भी। सिक्स स्टैंजा में हम देखेंगे क्या उसने कहा। लेट नो प्रोविंशियल हाई स्ट्रीट which might be your or my street look as it used to do, but let the chain stores place here their miles of black glass fascia and traffic thundered through. वो कहता है कि जो प्रोविंशियल प्रोविंशियल माने के गांव के जो हाई स्ट्रीट है, कहते गांव में जो हाई स्ट्रीट्स हैं वो स्ट्रीट्स आपकी भी हो सकती हैं, मेरी भी हो सकती हैं। उनको ऐसे देखो जैसे वो थी, बट लेट द चेन स्टोर्स प्लेस हियर। गांव में आपने अब चेन स्टोर्स खोल देने हैं। देयर माइल्स ऑफ ब्लैक ग्लास फेसिया एंड ट्रैफिक थंडर थ्रू। और वहाँ से आप क्या करें, उन गलियों में अब ट्रैफिक लगा दें, वहाँ पर अब गाड़ियाँ भागें, वहाँ पर अब ट्रक्स भागें, जो कि शांत गलियाँ होती थी वो भी आप कर दो। ये सिक्स स्टैंजा भी उसने कहा। सेवन स्टैंजा, and if there is some scenery, some unpretentious greenery surviving anywhere, it doesn't need protecting, for soon we will be erecting a power stations there. अब जॉन बेट्समैन कह रहा है कि देखो, अगर कोई सीनरी है गांव में, कोई ग्रीनरी है, मतलब जो आपको अच्छी नहीं लगती, कहीं पे भी ऐसी कोई सीनरी है, ग्रीनरी है,
और इसकी कोई प्रोटेक्शन, इस ग्रीनरी को कोई प्रोटेक्शन की ज़रूरत नहीं है। मतलब वहाँ पे आप प्रोटेक्ट मत करना उस ग्रीनरी को, क्योंकि वहाँ पर तो एक पावर स्टेशन, इलेक्ट्रिसिटी का स्टेशन खड़ा होने वाला है। आपको कोई ज़रूरत नहीं है वहाँ पे उसकी साम संभाल करने की। स्टेंजा लास्ट मे बी, हाँ दिस इज़ द लास्ट स्टेंजा। When all our roads are lighted by concrete monsters sighted like gallows overhead, bathed in the yellow vomit each monster belches from it, we will know that we are dead. Now, poet says, जब हमारी रोड्स कंक्रीट मॉन्स्टर्स के साथ जगमगा उठेंगी, मतलब आप ये उन स्ट्रीट लाइटों की बात कर रहा है जो खंबे नुमा होती हैं, कि वो कहता है कि अब हमारी जो रोड्स हैं अब वो पूरी लाइटेड होंगी और वहाँ पे मॉन्स्टर्स खड़े होंगे। मतलब हर एक खंबे को, लाइट वाले खंबे को वो मॉन्स्टर बता रहा है, और ऐसे लगेगा कि जैसे वो जो खंबे हैं लाइट वाले वो ओवरहेड, सिर के ऊपर वो ऐसे खड़े हैं जैसे एक वुडन फ्रेम में ऊपर से एक तलवार आती है जो कि एग्जीक्यूशन में किसी का गला काट देती है। वो ऐसे ही होती हैं, स्ट्रीट लाइट्स के शेप ऐसे ही होती है। कहता जब सारी रोड्स अब लाइटेड हो चुकी हैं और ऐसा देखने में लगता है जैसे कि गैलोज हों, ऐसे वो लाइट शो कर रही है सड़क के ऊपर। bathed in the yellow vomit each monster belches from it। आप थोड़ा सा इमेजिन करके देखें, वो जो लाइट होती है ना खंबे वाली, जो स्ट्रीट लाइटें होती हैं, उसके ऊपर एक खंबा होता है, खंबे के नीचे उसने अपनी गर्दन जो होता है वो पाइप जो होता है वो ऐसे होता है, मतलब आगे की तरफ होता है वो। तो उसमें ऐसे लग रहा होता है कि हर एक कोई मॉन्स्टर है वो येलो वोमिट कर रहा है, मतलब उल्टी कर रहा है येलो कलर की। येलो कलर की उल्टी के का मतलब कि येलो कलर का प्रकाश कर रहा है। belches फ्रॉम इट वी विल नो डैट वी आर डेड। तो और हम जानेंगे कि हम सभी मर जाएंगे या मरे हुए हैं। तो बड़ी ही उसकी मतलब जो इमेजरी है बड़ी ही खतरनाक ढंग की है, सोचने पर मजबूर कर देती है। लेट अस रीड अगेन द एंटायर पोएम। फर्स्ट स्टैंजा। Encase your legs, encase your legs in nylons, bestride your hills with pylons, O age, without a soul. Away with gentle willows and all the ammy billows that through your valleys roll. Let us say goodbye to hedges and roads with grassy edges and winding country lanes. Let all things travel faster, where motor car is master, till only speed remains. Destroy the ancient inn signs, but strew the roads with tin signs. Keep left, M4, keep out, command, instruction, warning, repetitive adorning, that rock read, roundabout. For every raw obscenity must have its small amenity, its patch of shaven green, and hoardings look a wonder in banks of Floribunda with floodlights in between. Leave no old village standing which could provide a landing for aeroplanes to roar, but spare such cheap defacements as huts with shattered casements, unlived in since the war. Let not let no provincial high street which might be your or my street look as it used to do, but let the chain stores place here their miles of black glass fascia and
traffic thunder through. And if there is some scenery, some unpretentious greenery surviving anywhere, it doesn't need protecting, for soon we will be erecting a power stations there. When all our roads are lighted by concrete monsters sighted like gallows overhead, bathed in the yellow vomit each monster belches, from it we will know that we are dead.